एक शख्स ने आके कहा, या रसूल अल्लाह 2 ही नमाजें पढ़ूंगा, अगर इजाजत हो तो कलमा पढ़ूं। दुनिया का कोई मुफ्ती, कोई मुहद्दिस, कोई मुज्तहिद किसी को एक सजदे की भी रुखसत नहीं दे सकता कि चल तू एक सजदा कम कर लेना फर्ज नमाज में, एक सजदे की भी छुट्टी नहीं। उसने कहा, या रसूलल्लाह मैं 2 ही पढ़ूंगा, पढ़ू कलमा। हुजूर ने फरमाया, आ जा, तुझे 3 नमाजों की छुट्टी मैं देता हूं, तू आ जा। वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को। फाज़िल बरेलवी कहते हैं ऐसे ही नहीं, वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को। कयामत में हमारे जुर्म खुलते जाएंगे पर वो छुपाते जाएंगे।